तो मेरे प्यारे बाइक चलाने वाले भाइयों, ध्यान से सुनना। देखिए, आप कभी भी बाइक को चला के आते हैं और आप स्टैंड पे खड़ी करते हैं, तो खड़ी करने के बाद आपने नोटिस किया होगा, नहीं किया है तो करना, कि एक टिक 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 की आवाज़ आती है। तो वो अभी मैं आपको सुनाऊंगा, पहले आवाज़ सुनिएगा। देखिए, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने सुन ली होगी आवाज़। और ये जो आवाज़ है अभी बहुत तेज़ आ रही थी, लेकिन अब हल्के हल्के इसकी जो स्पीड है वो कम हो रही है। तो हमारे काफ़ी सारे भाई कहते हैं कि ये साइलेंसर से आवाज़ आ रही है, कुछ समझते हैं कि इंजन से आवाज़ आ रही है, कुछ समझते हैं कि कुछ और आवाज़ कर रहा है। तो देखिए, इसकी आवाज़ मैं आपको बताऊँ, साइलेंसर से ही आती है। अरे बड़ा गर्म है यार।